नमस्ते। जड़ी बूटी में भटकटैया या कंठकारी, सूखी या बलगम खांसी में रामबाण इलाज है। कंठकारी का पूजा पाठ में महत्व है। बहन भाई के लंबी उम्र के लिए व्रत रखती है। जे हमरे भाई के सरापे ओकरे मुँहे में कांटा धसे। भाई दूज पर कंठकारी का बहुत महत्व है। जड़ी बूटी में भी इसका बहुत महत्व है, क्योंकि रोग इससे बहुत दूर भागता है, खांसी ठीक हो जाता है। इसका जितना पूजा पाठ में महत्व है, उतना आयुर्वेद में महत्व है। वात कफ को नाश करता है। दामा के लिए यह जड़ी बूटी फायदेमंद है। जिसकी खांसी ठीक न होने का नाम ले रही है, उसके लिए भटकटिया रामबाण है। कटहरी कंठकारी का पंचांग जड़, तना, फूल, पत्ती को ही पंचांग कहते हैं। 2 तोला पानी लेकर कुचलें और पाव भर जल में पकाएं। जब 3 तोला पानी रह जाए, उतार कर छान लें और उसमें 3 मासे पीपर डालकर पिएं। इससे खांसी नष्ट हो जाता है। कंठकारी के फूलों का जीरा मिश्री के साथ पीस कर खाने से पित्त की खांसी नष्ट हो जाता है। सौंठ, पीपर, कंठकारी को बराबर मात्रा में लेकर उबालें। सुबह शाम पीने से खांसी ठीक हो जाता है। कंठकारी के फूलों का चूर्ण 1 माह से और पीपर के चूर्ण 1 माह से, इन दोनों को शहद से मिलाकर चाटने से भी खांसी नष्ट हो जाती है। कोई भी जड़ी बूटी का प्रयोग करने से पहले अपने नज़दीकी वैद्य या डॉक्टर से सलाह लें। नमस्ते।